अस्सलाम वालेकुम गाइस, आई एम हसन कुरैशी एंड यू आर वाचिंग अवर यूट्यूब चैनल। आज मैं मौजूद हूँ ऑरेंज कंप्यूटर पे और मेरे साथ जो है ज़ीशान भाई मौजूद हैं। आज हम बात करने वाले हैं ये जो बड़े खूबसूरत आपने देखे होंगे कीबोर्ड पड़े होते हैं, लाइक अभी मैं आपको एक दिखा सकता हूँ, बहुत आउटस्टैंडिंग, मुझे तो बहुत अच्छे लग रहे हैं। तो अभी आपको भी दिखाते हैं, चलते हैं ज़ीशान भाई की तरफ, 1 बाय 1 जो है वो आपको सारी इनकी प्राइस और सारी स्पेसिफिकेशन बताते हैं। ज़ीशान भाई ये इतने खूबसूरत कहाँ से ले आते हैं आप ये? जी ये वैरायटी पूरी करने के लिए हम लाहौर, फैसलाबाद, जहाँ से माल मिले हम बस कस्टमर के लिए रिक्वायरमेंट पूरा करने के लिए माल कोशिश हम पूरा करते हैं हम तरह। सही है, दिखाइएगा ज़रा। ये चीज़ है, ये कीबोर्ड ड्राइव, इसमें RGB से कहते हैं, यानी इसमें 3 से 4 किस्म की इसमें लाइटें चलेंगी। ये जैसे डिस्प्ले में लगा हुआ है, ये लाइटें इसमें चलेंगी एट ए टाइम। 3 से 4 कलर इसके अंदर मौजूद हैं। सही हो गया। और ये वैसे मार्केट में जो बिक रहा है इस टाइम रिटेल में जो हो रहा है कस्टमर को 2200-2300, लेकिन हम डिस्काउंट करके 1900 रुपये में आपको ये अवेलेबल कर देंगे ये चीज़। 1900 में हमें ये हाँ जी। मिल जाएगा। सही है। और उसके बाद हम आगे चलते हैं, इसमें आ जाता है ये पूरा पेयर सेट, ठीक है। इसमें ये RGB के अंदर कीबोर्ड भी है, ये माउस भी है। ये सेट इस टाइम तकरीबन 35 तक सेल हो रहा है, लेकिन हम आपको कुछ 3000 तक आपको ये सेट अच्छा अवेलेबल मिल जाएगा आपको। सही है, हमें 3000 में 3000 रुपये मिल जाएगा। उसके बाद हम चलते हैं, ये हमारे पास कीबोर्ड पड़ा है मैकेनिकल, यानी कि हाँ जी मैकेनिकल में, यानी कि इसकी कल को कीज़ चेंज करना चाहो आपकी इसकी कीज़ भी चेंज होती है। जैसे नज़र आ रहा है इसमें आपकी कीज़ वगैरह हर चीज़ चेंज होती है, जो यानी कि कस्टमर की रिक्वायरमेंट के मुताबिक है। और ये क्या है, पाइपलाइन? ये इसकी समझ लो लाइटिंग वगैरह निज़ाम सिस्टम है जो कस्टमर की रिक्वायरमेंट होती है। लाइटिंग RGB ये चीज़ दोनों चीज़ें इसमें। सही है। ये कितने के? ये तकरीबन आपको 4500 में मिल जाएगा। तो वैसे क्या कितने में सेल हो रहा है? 5000 तक बिक रहा है, लेकिन फिर हमने जो इस टाइम रेगुलर सामान है वो रखा हुआ है, लेकिन आप अगर देखना चाहें तो इसको 15000 20000 ये चीज़ें ख़त्म होने वाली नहीं है। ऐसी बात है, जितना चाहें आप उतना अच्छा। अब ये RGB के अंदर है और ये बड़े साइज़ के अंदर है, ये आपको मिल जाएगा सिर्फ और सिर्फ 2200 रुपये के अंदर। रिटेल मार्केट में अलबत्ता 2500-2800 जहाँ हो रहा है, लेकिन अब मार्केट में आप कस्टमर को डिस्काउंट में चीज़ अवेलेबल है। सही है, बेहतरीन है। उसके बाद आप अगर आगे ज़्यादा लेटेस्ट चलते हैं तो ये कीबोर्ड पड़े हैं स्टील के अंदर और RGB के अंदर। ये आपको तकरीबन इसमें यानी कि वो 2-3 किस्म की लाइटें वगैरह ये आपको अवेलेबल है, 2500 में मिल जाएगा आपको ये। ये स्टील बॉडी के अंदर, स्टील बॉडी के अंदर ये वाला। सही है। ये ज़रा निकाल के दिखा सकते हैं? हाँ जी ज़रूर निकाल के दिखा देते हैं। ये चीज़ है, बाज़ प्लास्टिक होता है, ये स्टील बॉडी के अंदर ये चीज़ है। बेहतरीन है। सही है। तो ये कितने का है जी? ये 25 का ये ठीक है, 2500 का मिलेगा। अब मेरा ख्याल है इस पे आ रहे हैं हम लोग। हाँ जी, अब इस पे आ रहे हैं। ये दिखाएं तो निकाल ये चीज़ ज़रा लेटेस्ट किस्म की है, यानी कि जो कस्टमर खूबसूरती के लिहाज से चाह रहा है और अच्छी चीज़ चाह रहा है वो ये चीज़ है। RGB और प्लस मैकेनिकल इसमें ये चीज़ है, यानी कि जो कीज़ कस्टमर कहता है कि चेंज हो जाए बाद में, इसमें वो सारा कुछ ये अवेलेबल है। ये मैकेनिकल कीबोर्ड है। सही है। तो ये कितने का जी? ये तकरीबन समझ ले बिक तो 8-9 हज़ार के, लेकिन आप डिस्काउंट करके 75 में आपको अवेलेबल है। 75 में जी मिल जाएगा। सही है, बेहतरीन है। और इसके साथ कोई चीज़ नहीं होती? सिर्फ ये यानी कि तार वायर वाला ही होता है, सोर्स में कोई चीज़ नहीं होती। सही है। तो इसकी क्या वारंटी का क्या सेटअप होता है? ओवरऑल वारंटी कस्टमर को हम देते हैं 2-3 दिन या 4 दिन चेक कर ले, ओवरऑल इसकी यही वारंटी होती है। सही है। तो ये आपके पास कहाँ से आते हैं? ये लाहौर, जैसे मैं आपको पहले बता दूँगा, लाहौर, फैसलाबाद, मुल्तान, जहाँ से यानी कि कंटेनर माल आता है तो हम कस्टमर के हाँ जी पहुँच जाते हैं माल लेने के लिए। सही है कि जितों सब तो पहले ऐसे ला लिए। जी बिल्कुल ऐसे ही, बिल्कुल ऐसे ही। तो कोई हमारे रेफरेंस से अगर ये खरीदेगा तो कोई आप उनको कोई रेट कम? जी आपके रेफरेंस जो भी कस्टमर आएगा मौजूदा रेट से आपको 200-300 आपको कम पे ही देंगे। चलिए जी, बेहतरीन होगा जी। नाज़रीन, आपने जो है वो ज़ीशान भाई की बात सुनी। अगर आप इनमें से कोई भी कीबोर्ड ख़रीदना चाहते हैं तो उनका कॉन्टैक्ट नंबर स्क्रीन पे शो हो रहा है, आप इनसे जाके जो है वो डायरेक्ट व्हाट्सएप के थ्रू रब्ता करके ये ऑनलाइन भी मंगवा सकते हैं पूरे पाकिस्तान से। इसके अलावा अगर आप इनकी शॉप पे विज़िट करना चाहें तो इनकी शॉप सरगोदा ट्रस्ट प्लाजा में ऑरेंज कंप्यूटर्स के नाम से आप यहाँ पे आके विज़िट भी कर सकते हैं। उम्मीद करते हैं आपको ये वीडियो पसंद आई होगी। मिलते हैं आपको नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए अल्लाह हाफ़िज़।